हेलो दोस्तों, कैसे हो। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं बनाने जा रही हूँ काढ़ा। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है और कभी भी जब भी सर्दी जुकाम या फिर खांसी हो तब आप इस काढ़े को पीजिए, बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। और आप इसे दिन में 2 बार पी लीजिए और आपका जुकाम और खांसी बहुत ही जल्दी से ठीक हो जाएगा। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 25 से 30 तुलसी की पत्ती ली है, 6 दाना छोटी इलायची है और 6-7 लौंग है, 10-12 ये काली मिर्च है, थोड़ी सी सौंठ है और थोड़ी सी अदरक। आप चाहें तो केवल सौंठ या केवल अदरक ले सकते हैं। और थोड़ा सा टेस्ट अच्छा रहे इसके लिए मैंने थोड़ी सी चीनी और चाय पत्ती भी ले ली है। तो यहाँ पे मैंने पानी चढ़ा दिया है। तो आपको जितना काढ़ा बनाना हो उसका 2 गुना पानी लेना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन सबको हम कूट लेंगे। तो ये सबसे पहले सौंठ को कूट ले रहे हैं, इसको अच्छे से कूट लीजिए। उसके बाद में अदरक को कूट लीजिए। एकदम हमें इन सभी चीज़ों को बहुत ही बारीकी से कूटना है। ये अच्छे से कूट गया है। अब हम इसमें ये तुलसी की पत्ती भी डाल देंगे। ये सभी चीज़ें सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। कभी भी सर्दी लगी हो तो आप इसे काढ़ा को बनाइए और पीजिए, आपको काफ़ी आराम मिलेगा। यहाँ पे मैंने बाकी चीज़ें भी डाल दी है और इन सभी चीज़ों को हम एकदम अच्छे से मिक्स करते हुए काढ़ा को बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैंने अच्छे से कूट लिया है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे हमारा पानी हल्का सा गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ पे चीनी और चाय पत्ती भी डाल देंगे। आप चाहें तो चीनी चाय पत्ती को स्किप कर सकते हैं, केवल ऐसे ही भी बना सकते हैं, पर इसको डालने से थोड़ा टेस्ट अच्छा लगेगा और आप पी सकोगे आराम से। तो चीनी चाय पत्ती डालने के बाद में ये जो हमने कूट के रखा है सारी चीज़ें, इसको भी हम इसी में डाल देंगे। और मैं यहाँ पे 3 कप बना रही हूँ काढ़ा, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 6 कप लिया है पानी। और इसको हम एकदम अच्छे से तेज़ आंच पे एक उबाल आने तक पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छा सा उबाल आ गया है। हम इसको मिक्स कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे 10 मिनट तक इसको पका लेंगे, ताकि इसका जितना भी हर चीज़ हमने जो डाला है वो अच्छे से पानी में आ जाए और हमारा बहुत ही अच्छा काढ़ा बन करके रेडी हो। तो हम इसको छोड़ देंगे और 10 मिनट तक के लिए इसे उबलने देंगे और इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया से उबल रहा है। आँच मैंने मीडियम ही कर रखी है और ऐसे बीच में चला दीजिए। इससे ये जो सारी सामग्री है वो आपस में मिक्स हो जाएगी और एकदम बढ़िया हमारा काढ़ा बन करके रेडी होगा। आँच हमको मीडियम या फिर लो ही रखना है, तेज़ नहीं रखना है। और 10 मिनट तक हम इसे पकाते हैं। तो यहाँ पे 10 मिनट हो गया है, हमारा काढ़ा जो था आधा हो चुका है, आप देख सकते हो। अब हम इसको छान लेंगे। यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर दिया है और इसको हम छान लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छान लिया। इसी प्रकार से हम तीनों काढ़ा छान लेंगे और आप इसे पीजिए, आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। कभी भी जुकाम हो तब आप इसे पीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा इससे फ़ायदा मिलेगा। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आपको फ़ायदा हुआ या फिर नहीं हुआ। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। थैंक यू।